नहीं पीना? क्यों नहीं पीना दवाई? ये वाली दवाई नहीं पियोगे तो कैसे सही होगे? चलो दवाई पिलाएंगे अब कीशु को। अरे ये तो मीठी वाली दवाई है। ये मीठी है भैया, इससे जुकाम सही हो जाएगा। ऑरेंज है ये, ऑरेंज। अरे ये तो बहुत मीठी मीठी है, अच्छी अच्छी है ये वाली। नहीं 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 नहीं, कीशु फेंक देगा। फेंकेगा कीशु। तो चलो पिला दे फिर। मुंह खोलो, पिला दे जल्दी से। पी लो दवाई भैया। नहीं टीशू नहीं पिएगा। सुनो, ये तो इसमें हमने वो डाल दी है, चीनी डाल दी है। चीनी बहुत अच्छा टेस्ट हो गया इसका चीनी डालने के बाद। हाँ पिएगा ना कीशु अब? नहीं, क्यों? चीनी नहीं पी रहा। चीनी नहीं ना, दवाई पिलाएंगे, चीनी थोड़ा ना पिला रहे हैं। ये ऑरेंज है, ऑरेंज जूस। ऑरेंज जूस। हाँ ऑरेंज जूस है। ऑरेंज चलो पहले पी लो।